दोस्तों, आप सबके मन में ये जरूर आता होगा कि एरोप्लेन 1 लीटर तेल में कितना किलोमीटर तक उड़ सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि एरोप्लेन 1 लीटर तेल में लगभग 120 मीटर ही उड़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, 1 लीटर तेल में मात्र 120 मीटर। और बात करें तो एरोप्लेन के लिए एक अलग तरह का तेल आता है जिसकी कीमत होती है 40 से 50 रुपये पर लीटर। और एरोप्लेन में ना ही डीजल ना ही पेट्रोल यूज होता है। अगर आपको ऐसे फैक्ट अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल लिमिटेड को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और हमें 100 सब्सक्राइबर तक पहुंचने में सहायता करें। शुक्रिया।